let it bang, bang. Let it bang, bang. ये आपके सामने है अटक ब्रिज, ये मंज़र है उसका, और ये इंडस रिवर है। लेकिन अभी इसके ऊपर से ट्रेन से होकर आए हैं तो यकीन नहीं आ रहा कि इतनी ऊंचाई से, और समझ नहीं आ रही कि कैसे आ गए हैं। तब डर नहीं लगा, लेकिन अब इसको देख के बहुत डर लग रहा है। बहुत हाइट के ऊपर है और कोई अभी ट्रेन के गुज़रने का मंज़र नहीं है इसके ऊपर, तो वो एक और ख़ूबसूरती होती है।